नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू दिस चैनल। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे रेलवे एनटीपीसी रिजल्ट 2022 के संबंध में जो नोटिस आया है उसके बारे में। रिजल्ट और कट ऑफ जारी हुआ है। आरआरबी गुवाहाटी जोन का जो कि टाइपिंग टेस्ट के लिए था, इसका एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था, तो उसी का जो है कट ऑफ जारी हुआ है और उसके बाद में एग्ज़ाम जो है इसका भी जारी हुआ है। तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं कि कितना कट ऑफ गया है और क्या रिजल्ट जारी हुआ है आरआरबी गुवाहाटी जोन का। तो हम लोग आइए देखते हैं आज का वीडियो। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो जैसा कि ये हमारा आरआरबी गुवाहाटी जो का वेबसाइट है, तो यहाँ पे हम लोग क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद में जैसे ही नीचे आते हैं तो यहाँ पे जैसे 6 सितंबर यानी कि 6 सितंबर का जो नोटिस से अभी दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं कि एनटीपीसी पोस्ट ऑफ एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट एंड ग्रेजुएट लिस्ट ऑफ कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर लेवल 5 के लिए कट ऑफ जारी किया गया है। और उसके बाद में लेवल 2 का शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट को दिया गया और लेवल 2 का ही आपका कट ऑफ जारी किया गया है। यानी कि लेवल 2 और लेवल 5 का जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था तो उसी का जो है कट ऑफ यहाँ पे जारी किया गया है। हम लोग देख लेते हैं कि कौन कौन से स्टूडेंट शॉर्टलिस्ट किए गए हैं आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए लेवल 2 और लेवल 5 पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद में जैसे ही क्लिक करते हैं तो यह लेवल 2 का है। यहाँ पे स्पष्ट रूप से दिया हुआ है कि कौन कौन से स्टूडेंट यहाँ पे सेलेक्ट किए गए हैं। एग्ज़ाम का नोटिस जो है बाद में दिया जाएगा, इस तरह से दिया हुआ है। तो उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं कि लेवल 2 का कट ऑफ कितना गया है। ईवर कैटेगरी के अंतर्गत 58.3 कट ऑफ गया है। एससी कैटेगरी के अंतर्गत 47 कट ऑफ गया है। एसटी कैटेगरी के अंतर्गत 41.6 कट ऑफ गया है। ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत 51 कट ऑफ गया है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंतर्गत 48 कट ऑफ गया है। एक्स सर्विसमैन के अंतर्गत यूआर कैटेगरी के अंतर्गत 48 कट ऑफ गया है। एससी का कोई भी यहाँ पे वैकेंसी नहीं था। एसटी कैटेगरी के अंतर्गत 31.6 गया है। इस तरह से हम लोगों ने देख लिया। ये 6 सितंबर का नोटिस है। लेवल 2 पोस्ट का ये कट ऑफ गया है टाइपिंग टेस्ट के लिए। उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं लेवल 5 में जो है टोटल 1918 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। 6 सितंबर का ये नोटिस है। तो इसका कट ऑफ हम लोग देख लेते हैं लेवल 5 का कट ऑफ गया है ईवर कैटेगरी के अंतर्गत 63.3। एससी कैटेगरी के अंतर्गत 51 कट ऑफ गया है। एसटी कैटेगरी के अंतर्गत 47 कट ऑफ गया है। ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत आपका 55.6 कट ऑफ गया है। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंतर्गत 49.6 कट ऑफ गया है। और एक सर्विसमैन के अंतर्गत ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत 41.3 कट ऑफ गया है। ये 6 सितंबर का 2022 का ही नोटिस है। तो इस तरह से इसका एग्ज़ाम जो है आने वाले समय में अभी तुरंत इसका कोई ना कोई नोटिस आएगा 1-2 दिन में। उसके बाद में इसका एग्ज़ाम यानी कि टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा आपका। फिर उसके बाद में आपका जो है टाइपिंग टेस्ट होने के बाद में आपका जो है रिजल्ट का नोटिस जारी किया जाएगा एक साथ सभी जोन का। तो हम लोगों ने देख लिया। यदि आपका इसमें रिजल्ट आया तो आपको कंग्रेचुलेसन, आप अपना टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयार हो जाइए। गुवाहाटी जोन के जितने भी स्टूडेंट खड़े थे। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। थैंक यू वेरी मच।